ग्रिसेट्टी में हाइड्रोलिक्स सिलिंड्रिकल ग्राइंडिंग मशीन, एक्सेलेंट कंडीशन मशीन। मशीन के व्हील हेड में भी कोई साउंड नहीं है और ना ही कोई टेबल में साउंड है मशीन के। मशीन एकदम स्मूथली रन हो रही है। मशीन का सेंटर हाइट 160 mm मशीन के सेंटर हाइट है और टोटल लेंथ, जॉब का लेंथ 2 मीटर है। 2 मीटर का इसमें जॉब लग जाएगा। विथ लॉट्स ऑफ एक्सेसरीज, ग्राइंडिंग व्हील्स, प्लेंच, सेंटर्स, 3 पिन स्टडी, 2 पिन स्टडी, कूलेंट टैंक, पंप, साइड के कवर वगैरह पूरी कंप्लीट है मशीन। बॉक्स खोलो तो ये मशीन की आईडी है। ये आईडी के पार्ट्स, बेल्ट पूरा कंप्लीट है मशीन। ठीक है, ठीक है। हाइड्रोलिक हेड का मूवमेंट दिखा दो, व्हील हेड का मूवमेंट। आगे पीछे ले लो हेड को। पीछे लो, पीछे लो, आगे लो, पीछे लो, आगे लो, बस पीछे लो। प्रॉपर काम कर रहा है। आगे ले लो। ठीक है। टेबल की स्पीड दिखा दो, मिनिमम कर दो। टेबल की स्पीड कम कर दो। बस बस बस। टेबल एकदम स्लोली राइट की तरफ जा रहा है। मशीन में कोई वाइब्रेशन नहीं है टेबल में। ठीक है, थोड़ा स्पीड करो, बस। ये भी और स्पीड हो गया। इससे हम टेबल की स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं। और स्पीड करो थोड़ा सा, थोड़ा बढ़ो, बस। ये और स्पीड हो गया। ठीक है, मैक्सिमम कर दो, पूरा कर दो, फुल स्पीड कर दो, छोड़ दो। ये मशीन की टेबल की मैक्सिमम स्पीड है। इसका वर्क रेट चला दो। इसके वर्क रेट में भी कोई साउंड नहीं है, ना ही इसके मोटर में साउंड है और ना ही इसके गियरबॉक्स में। मशीन में कोई मेजर नॉइस, कोई साउंड नहीं है। एकदम स्मूथली रन हो रही है मशीन। ठीक है, वर्क रेट का स्पीड बढ़ा दो। अभी ये और पहले के मुकाबले और स्पीड हो गया है। इसमें 2 स्पीड दिया हुआ है। अगर इसमें और स्पीड चाहिए तो ये बेल्ट के हिसाब से सेट कर सकते हैं इसमें स्पीड। इसमें और एक्स्ट्रा 2 पुल्ली दी हुई है स्पीड कम ज़्यादा करने के लिए। ठीक है, वो ऑटो कट वाला दिखा दो। ऊपर वाला, ऊपर वाला, ऊपर वाला चालू करो। ऊपर ले लो, ऊपर।
ये लेफ्ट का स्टॉपर टच होने पे ये फीड में आ गया विलेट। ये लेफ्ट और राइट का यहाँ पे ये लेफ्ट की राइट का स्टॉपर लगने पे विलेट आ गया रहा। ठीक है, ये मार्कोस चला दो। निडल दबाओ, मार छोड़ो, वापस दबाओ, छोड़ो, दबाओ दबाओ। प्रॉपर काम कर रहा है मार्कोस भी। ये इसका गेज है, ये गेज के नीडल पे ये वर्क होता है। मशीन में कोई साउंड नहीं है। पूरा कंप्लीट एक्सेसरीज विथ आईडी के साथ, कवर वगैरह सब कंप्लीट है मशीन का। इसका पावर पैक अंदर आता है, ये मशीन का बैक साइड है। मैनुअल ट्रैवल दिखा दो। रिवर्स करो, रिवर्स करो।